हम कंपनी से अपनी अपनी बात अपनी आवाज़ में गणेश मोरे रिपोर्टर। जैसे कि आप देख रहे हो रात के 12 बज गए तो भी कई लोग अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहे हैं। हम आपको दिखा के आएंगे। जैसे कि आप देख रहे हो ये जो शख्स है इनका नाम है खदीर भाई। देखिए मोबाइल जेब में डाल दिए। बताएंगे क्यों नकली रिपोर्टर आ रहे हैं बीच में? आप बताएंगे इतनी रात को आप फोन पे बात कर रहे कैसे क्या कुछ। ये है काले की बदौलत। हाँ काला काला कौन आपका? ये काले मेरा पार्टनर है। पार्टनर। हाँ ये मेरा पार्टनर है। ये बहुत बड़ा घान है। हाँ ये बहुत घान है भाई, बहुत सफेद। बहुत घान है। कोई भी काम कल भी इतना अच्छा हम लोग का सेटअप बैठ गया था पूरा, लेकिन इसको नहीं खंबाई चाहिए। अपन को देता ही नहीं है। पर्सनल बियर चाहिए अकेले को, दारू नहीं पीते। ये है लेकिन गाना। बियर पीते है, बियर दारू नहीं है। ये रोज का एक बियर पीगा। 15 अगस्त को आज है। हमारे नहीं, ऑडियंस 15 अप्रैल। ऑडियंस कहाँ पे आता? 15 अप्रैल आज है। Audience। ऑडियंस ऑडियंस चली गई। ऑडियंस कोई नहीं। ऑडियंस ही क्या इधर इधर ही मिले मिले ऑडियंस मिले। ऑडियंस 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 भी भाग गया।